काफ़ी घट गया क्या है। कहीं कहीं जैसे आप वहाँ देखेंगे, कचहरी में देखेंगे और ऑफिस में कहीं कहीं स्पीड बनती है। अगर इस पर जो किया रहेगा उसको कंप्यूटर पे टाइप करने में बहुत आसानी रहेगा। कीबोर्ड पर जो है प्रेस कर रहे हैं सर, और आगे जो है यहाँ पे लिख रहा है। इसको ऐसे रखते हैं हाथ को, फिर यहाँ से ऐसे रखते हैं, दो बीच में छूटा रहेगा अंगूठा दायां। इस पर 6 महीने की ट्रेनिंग देंगे, उसको सर्टिफिकेट देंगे। हाँ अभी है, फिलहाल में इसको हम बरकरार रखे हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अंगारा लाल। अभी मैं गाजीपुर जनपद के सादात क्षेत्र में हूँ और हमारे पीछे एक मशीन जो देख रहे हैं, जिसका नाम पहले टाइपराइटर, आज भी टाइपराइटर कहा जाता है, और उसका एक ज़माना था और आज जो है क्या स्थिति है वो हम आपको दिखाने के लिए आए हैं कि इसका उस समय क्या ज़माना था और आज क्या ज़माना है। बदलते समय के हिसाब से और हाथों से टाइप किया जाता था। कोई भी अगर एप्लीकेशन लिखना होता था, कोई लेटर लिखना होता था तो हाथों से टाइप किया जाता था। तो वो हम आपको दिखाएंगे और इस संस्था को चलाने वाले हैं उनसे भी बात करेंगे, उनसे भी मिलवाएंगे आपको कि पूरी सच्चाई क्या थी और टाइपराइटर का महत्व कितना था और आज जो है क्या स्थिति है। बैठे हुए हैं चाचा जी, इनसे बात करेंगे। और समय बदला, देखिए इधर टाइपराइटर की सभी मशीनें हैं अंदर, और समय बदला। अब जो है एक लैपटॉप और एक प्रिंटर लेके बैठे हुए हैं सर। पहले केवल टाइपराइटर था। सर क्या नाम है आपका? आशुतोष जी। आशुतोष जी। अच्छा, आप ही जो है यह चलाते हैं संस्था? हाँ। क्या यहाँ पे पहले कैसे होता था? यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ होती थी क्या टाइपराइटर? आज देख रहा हूँ पूरा खाली पड़ा हुआ है, ऊपर भी बहुत कबाड़ के जैसा। एक समय इसका क्रेज हुआ करता था जो कि आज नहीं के बराबर है। और टाइपराइटर जो 25-30 ठो मशीनें यहाँ हुआ करती थी। आते थे लोग सीखने, लड़के आते थे, लड़कियाँ आती थी, बहुत काफ़ी दूर से लोग आते थे। लेकिन समय बदला, अब इसका स्थान कंप्यूटर ने ले रखा है। लैपटॉप, कंप्यूटर, ये लोग बदलते समय में एंड्रॉयड मोबाइल है, सारे उसका लोग उपयोग कर रहे हैं। जो कि इस समय इसका कोई अब वो नहीं रहा। पहले कंपनी भी टाइपराइटर बनाना बंद कर दी। जब आप उस समय सिखाते रहे होंगे तो उस समय बहुत काफ़ी भीड़ होती रही होगी। हाँ, 80, 60, 120, 150 लड़के आते थे। पूरा दिन चलता था। 40 से 45 मिनट, 1 घंटा सिखाया जाता था। अच्छा, क्या उसका महत्व था? टाइपराइटर सीखने का पर्पज़ क्या था मेन? टाइपराइटर एक ट्रेनिंग है, जैसे प्रिंट है, टंकड़ है, उसका माध्यम है। जैसे कोई भी ऑफिशियल वर्क लिपिक के लिए, क्लर्क के लिए ऐसे लोग करते हैं। 6 महीने का कोर्स होता था, उसकी उपयोगिता थी, आज भी है। अब पहले क्या था, टाइपराइटर पे ओनली करते थे लोग, आज कंप्यूटर पे करते हैं। इसलिए अब इसका महत्व इस समय काफ़ी घट गया क्या है। कहीं कहीं जैसे आप वहाँ देखेंगे, कचहरी में देखेंगे और ऑफिस में कहीं कहीं है मतलब। और कंपनी हालदा थी, रेमिंगटन थी और गोदरेज की मशीनें थी, फैसिट की थी। लेकिन आज सभी कंपनियां टाइपराइटर मशीन बनाना बंद कर दी। यानी कि आपकी यह संस्था थी और आप सिखाते थे लोगों को, सर्टिफिकेट भी देते थे? हाँ, सर्टिफिकेट देते थे। 6 महीने के बाद हम प्रमाण पत्र देते थे यहाँ से। और आज भी चालू है? हाँ चालू है, लेकिन अब वो बात नहीं है पहले जैसी। अच्छा, अगर कोई सीखना चाहे, सर्टिफिकेट के लिए लेना चाहे यहाँ पे तो आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। हम 6 महीने की ट्रेनिंग देंगे, उसको सर्टिफिकेट देंगे। हाँ अभी है, फिलहाल में इसको हम बरकरार रखे हैं। और
लैपटॉप और प्रिंटर लेके अपना ही मकान है, इसमें हम रहते हैं। सर हम चाहेंगे कि थोड़ा सा टाइपराइटर मशीन कहाँ है उसका दिखाइए थोड़ा सा, इसमें क्या प्रोसेस होता है, किस तरह से इस पे टाइपिंग किया जाता है। लोग आते हैं देखिए यहाँ पे बैठ के, और सबसे पहले एक बार मैं चाहूँगा कि मशीन को देख लीजिए बारीकी से। ये कीबोर्ड है सर, इसको थोड़ा सा बताइए, एक्सप्लेन करिए क्या क्या है इसमें मशीन में। इसमें ये तर्जनी उंगली है, मध्यमा है, या अमानिका है, या कनिष्ठा है। इस पे तर्जनी, मध्यमा, अमानिका और कनिष्ठा, इसको ऐसे रखते हैं हाथ को, फिर यहाँ से ऐसे रखते हैं, दो बीच में छूटा रहेगा, अंगूठा दायां इस पर होगा, और इसको टाइपराइटर करते हैं, इसमें पन्ना लगाते हैं। अच्छा, इस तरह से पेज, हाँ, इस तरह से पेज लगाया जाएगा और इसी पर टाइप किया जाता है। अच्छा, इसमें और क्या क्या है? ये देखिए रिबन है, फीता, हाँ। और ये लेटर है। अच्छा। और इसमें छोटा बड़ा नहीं होता है, जो भी है सेम लेटर है, एक ही लेटर है। अच्छा। इसी से हम छापते हैं। जैसे रिबन सूख चुका है, हाँ। देखिए यही है। देखिए दोस्तों किस तरह से जो है टाइप किया जा रहा है। ये यहाँ से कीबोर्ड पर जो है प्रेस कर रहे हैं सर, और आगे जो है यहाँ पे लिख रहा है। ऐसे किया यही है जी। और अच्छा, इसको सीखने में तो बहुत समय लगता होगा? नहीं, 6 महीने का, 6 महीने में आप एकदम अभ्यस्त हो जाएंगे 6 महीने में। हाँ, 6 महीने में एकदम अभ्यस्त हो जाएंगे। हाँ। और ये पूरा स्प्रिंग के जैसा लगा हुआ है, ये अब यहाँ से झटक के पूरा जा रहा है। नहीं ये सर, ये तो लेटर है ना, इस पे लड़ेगा। हाँ। और ये रिबन है, रिबन से लगेगा तो छपेगा, प्रिंट होगा। अच्छा, हालांकि काम इस पर इस समय नहीं है, तो रिबन सूख गया है, न कोई कर रहा है न हम ही कर रहे हैं। अगर हम करेंगे तो नया रिबन लगा करेंगे, इस पर बिल्कुल स्पष्ट प्रिंट होगा। अच्छा, यही है। एक समय था कि बहुत काफ़ी भीड़ था यहाँ, काफ़ी भीड़ थी, और सुबह से शाम तक यहाँ लोग टाइप करते थे, काफ़ी रौनक थी। हाँ। और आज देखिए एक मशीन ये है, एक म्यूज़ियम में जैसे मतलब एक रखी हुई वस्तु ऐसे ही बन के पड़ी हुई चीज़ है। कभी कभार काम होता है, लोग आते हैं जिनको काम कराना होता है, कराते हैं। इससे भी बहुत से ऐसे काम होंगे जो कि आज भी टाइपराइटर का ही टाइपिंग चाहता होगा। बिल्कुल बिल्कुल, हिंदी इंग्लिश आज भी ऐसे काम है। जैसे कोई लेटर है या स्टाम्प पे टाइप करना हो तो स्टाम्प पे भी हम टाइप करते हैं। अच्छा। स्टाम्प पे लगा करके उसमें छोटा बड़ा है कैसे। अच्छा सर, एक चीज़ मैं देखता हूँ कि कंप्यूटर से अगर टाइप कर रहा हूँ, कोई गलत हो जाता है तो उस पर बैक हो जाते हैं और डिलीट करके फिर मार के फाइनल करते हैं। इस पर गलत हो जाएगा तो इसमें आप काटेंगे, कटेगा इसमें। अच्छा। इसमें माइनस से काट दें, या तो क्रॉस वाला है उससे काटेंगे, पूरा काटेंगे, इसमें डिलीट नहीं होना है। तो जैसे आप टाइप कर दिए हैं, अब जैसे ये टाइप किए हैं गाजीपुर, है ना, लास्ट में शब्द गाजीपुर है, और गाजीपुर में अगर गलती हो जा रहा है तो फिर तो लिख दिया गया, ऐसे काट देंगे, ऐसे करके काट देंगे, कट गया। अच्छा, मतलब उसके मिटेगा नहीं, इसमें कोई डिलीट नहीं होगा ना, उसका कोई ऑप्शन है। अच्छा। उसको आप काटेंगे ही। अच्छा, डिलीट नहीं होगा, बस उसको केवल काट देंगे कि ये गलत है, उसको कट करेंगे। हाँ। ये देखिए बहुत ज़रूरी बात कि अगर इस पर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो ये आपका अगर गलती हो जा रहा है तो आप गलती को कैंसिल कर देंगे, कट देंगे कि नहीं ये गलत है, लेकिन उसको डिलीट नहीं कर पाएंगे कंप्यूटर की तरह से। और देखिए कभी जी, यह केवल टाइपराइटर है, आप इससे केवल टाइप ही करेंगे। अच्छा। हाँ, कंप्यूटर नहीं है, लैपटॉप नहीं है कि आप उससे मल्टीपर्पज़ सारे कार्य कर सकें। ये केवल टाइपराइटर है, पहले यही जड़ है, इसी से लोग सीखते हैं, स्पीड बनती है। अगर इस पर जो किया रहेगा उसको कंप्यूटर पे टाइप करने में बहुत आसानी रहेगा। अच्छा सर, हमको लग रहा है कि आपके पास 10 लगभग मशीनें रही होंगी। 20-25 मशीनें थी, सब ऐसे कबाड़ के रूप में ऐसे फेंकी गई, रखी गई, कोई इसका कोई वो है नहीं। देखिए कई मशीनें हैं, ऊपर भी रखे हैं सर, और ये जितना टेबल है सब पे मशीनें रही होती थी। और जब यहाँ पे सीखने के लिए लोग आते रहे होंगे तो उसमें बहुत खटपट। हाँ, पूरा दिन
और आज जो है सन्नाटा है यहाँ पे। हाँ सन्नाटा है, समय की बात है। वो समय था वो, कभी आपको समय नहीं था और आज सब नहीं था। यहाँ कम से कम 100-150 लोग सुबह से शाम तक यहाँ रहते थे और क्लास चलता था विधिवत। टाइम देख के उनको उठाया जाता था, बैठा दिया जाता था। सबका टाइम सेट था कि इस टाइम पे इनका टाइम है, उस टाइम आते थे लोग, बैठते थे, टाइप करते थे। अच्छा सर, आप खुद जो है इस ब्रांच को खोले थे टाइप राइटिंग मशीन, या आपके पिताजी भी पहले? ये पहले आशुतोष कॉमर्शियल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट नाम से यह था। बाद में इसको आशुतोष समाज कल्याण संस्थान नाम दिया गया। इसके तहत ट्राइसेम योजना के तहत भी ब्लॉक से लोग आते थे सीखने के लिए। 6 महीने का कोर्स था, उनको टूल किट्स मिलता था। बाई चेक उनको 3 से 4 हज़ार रुपये या 2 हज़ार रुपीज़ पर मंथ के हिसाब से मिलता था। ट्रेनिंग होने के बाद ब्लॉक की योजना थी। सबसे पुरानी आपके पास कौन सी मशीन है और कितने साल पुरानी होगी लगभग? सभी मशीनें पुरानी हैं। कितने वर्ष हुआ होगा? अरे सब बहुत पहले की मशीनें हैं, 25-30 साल पहले की मशीनें। अब कहाँ कोई आपकी मशीनें नहीं हैं, अब कोई लेगा भी नहीं ना। अच्छा, किस सन से इसका क्रेज कम हुआ? यही 8 से 10 साल के लगभग। हाँ 8 से 10, इसके पहले था कुछ। देखिए, जब टाइपराइटर का ज़माना जब जाने लगा, लोग अब इसके आगे कंप्यूटर का जब उपयोग करने लगे, तो सर का देखिए टाइपराइटिंग मशीन जो ऊपर इधर कई मशीनें हैं और सब रखी हुई हैं, और इसमें जो है फॉल्ट भी आता रहा होगा, बनता रहा होगा उस समय। लेकिन आज के डेट में अगर इनका मशीन का कोई पार्ट पुर्जा खराब हो जा रहा है तो बनवाने के लिए अगर जाएंगे तो जल्दी इसका सामान भी नहीं मिलेगा। और जब जैसे समय बदला, और समय इस कदर बदला कि सर जो है सभी का मेल एक यहाँ पे लैपटॉप और प्रिंटर लेके फिर बैठे हुए हैं और इस पे भी काम चला। लेकिन अब इसका भी ज़माना धीरे धीरे जा रहा है। हाँ, टाइपराइटर के पुर्जे अब नहीं मिलेंगे ना। कंपनी जैसे बंद कर दी बनाना, इसके कोई भी पुर्जे, कल पुर्जे अगर बिगड़ गए, नट निकल गया तो स्क्रू वगैरह कुछ नहीं मिलेगा, आज के समय में नहीं मिलेगा। इसलिए हम दो मशीन बनवा के रिपेयर करा के रखे हैं, ताकि किसी का कोई काम हो तो आके करवाता है तो हम करते हैं। तो दोस्तों, देखा आप लोगों ने टाइपराइटर, जिसका कितना एक बार समय था। और इस तरह से देखिए, यहाँ से हम प्रेस जब कर रहे थे तो ये जो है जंप करके, यहाँ से स्प्रिंग जंप करके इस पर जो है टाइप करते थे, यानी कि धक्का लगता। और आपकी उंगलियों में जान होनी चाहिए तब ये टाइपराइटर। और ये तो मॉडलिंग टाइपराइटर है, लेकिन इससे भी पुराना अगर टाइपराइटर को देखेंगे तो बहुत बल लगता था टाइप करने में, ऐसा है। और ये तो आपका नई तकनीकी के साथ नया जो है टेक्निकल टाइपराइटर ने, तो पहले का आप देखेंगे तो उस पर लोग बताते थे कि बहुत बल लगता था, अगर जिसके उंगलियों में जान नहीं रहता है तो वो टाइप नहीं कर पाता था। तो ये बहुत उस समय का वैल्यू था। लोग जो है अगर टाइपराइटिंग का नहीं करना जानते थे तो बहुत लोगों को नौकरी नहीं मिलती थी। और कचहरी में तो इसका एक कोई अगर टाइपिंग सीख लिया है तो उसका डेली का इनकम जो है कचहरी में था, बहुत वो मायने रखता था कि नहीं ये टाइपिंग करना जानते हैं। लेकिन आज जो है बिल्कुल नहीं वैल्यू है। तो हम यहाँ पे देखें कि बहुत पुरानी संस्था है और यहाँ पे बहुत पुराने टाइपराइटर हैं, तो मैं सोचा कि आप लोग को भी दिखा दें और इसका सर से थोड़ा बात करके इसके बारे में भी जानकारी लें। तो आप लोगों ने जानकारी दिखाई। बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।